कल का दिन हमारा बहुत बुरा गया क्योंकि हमारा गाड़ी खाली नहीं हुआ है, तो हम अभी तक पार्किंग में ही खड़े हैं। गर्मी का महीना चल रहा है तो पानी लेना बहुत जरूरत है। पानी वाला आ गया, यहाँ पे टाइम से पानी आता है और थर्मस में लेने का फायदा है, जब तक रहेगा थर्मस पानी तो वो ठंडा। इतनी बड़ी दुनिया में बंदा कोई नहीं दिख रहा है। हम भी निकल चुके हैं पानी भर के रोड के पास। रोड से निकल जाएंगे खेत में और हमें खेत में आने के बाद यहाँ का नजारा देखने का आनंद उठाना पड़ा। तब तक भगवान का दर्शन करने का हमें सौभाग्य प्राप्त होता है। तो सीधे गाड़ी के पास आते हैं और लगा कोलगेट प्लास्टिक के रबड़ पे लगा के हम सीधी सी मुंह में डाल हिला लेते हैं। ब्रश करते करते गाड़ी को हमने ध्यान दिया तो गाड़ी का टायर देखते हुए आया हमारा एक लाइट खराब हो चुका था। तो अभी देखेंगे, हम बनाएंगे लाइट को और हमारा गाड़ी आज खाली होने का आता है कि नहीं। तो मिनी ब्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब कीजिए।